अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। आपका मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल गल्फ जॉब रिक्वायरमेंट यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमारे चैनल पे जो भी पहली बार आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर ले, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं जॉब के बारे में। तो आज की जॉब है दोस्तों, वो आई है दुबई सिटी से आई है। अच्छी जॉब है दोस्तों, सैलरी भी एवरेज है। 2 कंपनियों से जॉब है दोस्तों। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है जो दुबई सिटी में जॉब करना चाहते हैं, जॉब के लिए जल्द से जल्द अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको एजेंसी से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, इसलिए मैंने एजेंसी का कॉन्टैक्ट नंबर, व्हाट्सअप नंबर, ईमेल ID सारा कुछ वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर डाला हुआ है। वहाँ से जाके उनका नंबर निकाल के उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उन्हें व्हाट्सअप कर सकते हैं, उन्हें मेल कर सकते हैं। यदि आप ऑफिस आना चाहते हैं तो ऑफिस हमारा है दोस्तों रावल किला उड़ीसा में। ऑफिस का टाइमिंग है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक, इस बीच ही ऑफिस है दोस्तों। ऑफिस हफ्ता में 7 दिन खुला हुआ रहता है और फुल एड्रेस उसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाला हुआ है। तो ऑफिस का एड्रेस निकाल के आप ऑफिस आ सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात करते हैं जॉब के बारे में। तो दोस्तों, ये दुबई की जॉब है, इलेक्ट्रो मैकेनिकल कॉन्ट्रैक्टिंग। इसमें पहला जो रिक्वायरमेंट है इलेक्ट्रीशियन का है, जिसमें 200 लोगों की जरूरत है। इसमें बेसिक सैलरी आपको 1300 दिरहम दी जाती है। प्लम्बर जिसमें 150 लोगों की जरूरत है, इसमें 1200 दिरहम दी जाएगी। पाइप फिटर जिसमें 100 लोगों की जरूरत है, इसमें 1300 दिरहम सैलरी दी जाएगी। डक्टमैन जिसमें 200 लोगों की जरूरत है, इसमें 1200 दिरहम सैलरी दी जाएगी। पाइप फैब्रिकेटर 50 लोगों की जरूरत है, इसमें 1700 दिरहम सैलरी दी जाएगी। वेल्डर जिसमें 6G टिक एंड माइक, रेडियोग्राफी जिसमें 30 लोगों की जरूरत है, इसमें बेसिक सैलरी 1700 दिरहम दी जाएगी। जनरल इंसुलेटर 60 लोगों की जरूरत है, इसमें 1100 दिरहम सैलरी दी जाएगी। मैप हेल्पर जिसमें 150 लोगों की जरूरत है, 900 दिरहम सैलरी। सिविल हेल्पर जिसमें 150 लोगों की जरूरत है, इसमें 900 दिरहम सैलरी आपको दी जाएगी। टर्म एंड कंडीशन के बारे में बात करें तो ड्यूटी आवर रहेगा 9 घंटे का प्लस OT। एज लिमिट है 23 साल से 45 साल। ECR और ECNR पासपोर्ट दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ्री अकोमोडेशन ट्रांसपोर्ट कंपनी प्रोवाइड करेगी। कैंडिडेट शुड ब्रिंग देयर सुपरवाइजरी डॉक्यूमेंट। दोस्तों, यदि आपको अभी तक दुबई का वीज़ा चेक करना नहीं आता है तो उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर डाला हुआ है। लिंक क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं आपको जो एजेंसी द्वारा जो दुबई का वीज़ा दिया जा रहा है वो रियल है फेक है। क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा धोखाधड़ी और फर्जी का काम किया जा रहा था। तो दोस्तों लिंक पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं आपके दुबई का जो वीज़ा है वो रियल है या फेक है। तो चलिए दोस्तों, दूसरी कंपनी के बारे में बात करते हैं। तो ये वांटेड फॉर दुबई है, ALEC इंजीनियरिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग LLC। पहला रिक्वायरमेंट दोस्तों इसमें स्टील फिक्सचर चार्ज हैंड जिसमें ग्रेड A है, 50 लोगों की जरूरत है। इसमें बेसिक सैलरी आपको 1515 दिरहम दिए जाएगा प्लस OT। अगला इसमें स्टील फिक्सचर चार्ज हैंड जिसमें ग्रेड B का है, जिसमें 50 लोगों की जरूरत है। इसमें 1415 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी प्लस OT दी जाती है। टर्म एंड कंडीशन के बारे में बात करें तो एज लिमिट होगा अप टू 42 साल। कैंडिडेट मस्ट हैव बी मिनिमम 3 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों। गल्फ कंट्री में अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्ट, मेडिकल सारा कुछ कंपनी प्रोवाइड करेगी। कंपनी शुड प्रोवाइड ओरिजिनल एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी इसमें चाहिए होगा, जिसमें मांगा गया दोस्तों उसमें देना है। अब दोस्तों चलिए हम लोग बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट भेजना है CV, उसे आप रिज्यूम भी कह सकते हैं। यदि आपको अभी तक CV या रिज्यूम बनाना नहीं आता है तो उसका लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर डाला हुआ है। अब लिंक पर क्लिक करके आप सीख सकते हैं कैसे रिज्यूम बनाया जाता है गल्फ कंट्री जाने के लिए। अगला डॉक्यूमेंट दोस्तों क्वालिफिकेशन डिटेल, पासपोर्ट स्कैन फ्रंट एंड बैक, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, पासपोर्ट साइज फोटो विद वाइट बैकग्राउंड। मेल ID नीचे दिया हुआ है sharkconsultancy666@gmail.com। इस email ID पे सारा डॉक्यूमेंट प्रॉपर्ली आपको साइबर से स्कैन करवा के भेज देना है। मोबाइल से खींचा और सारा डॉक्यूमेंट कंपनी द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है। ये बात दोस्तों मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ, फिर भी बहुत सारे लोग वही गलती करते हैं और मोबाइल से खींचा और डॉक्यूमेंट को सेंड कर देते हैं। तो दोस्तों ये थी जॉब दोस्तों जो दुबई सिटी से आई थी। टोटल 2 कंपनियां थी, 12 से 13 तरह का रिक्वायरमेंट था। तो जो भी दोस्तों जिस काम में आप सक्षम है, जो काम आप जानते हैं उस काम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जॉब काफ़ी आपको पसंद आया। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि और भी लोगों को पता चल सके इस जॉब के बारे में, इस जॉब के लिए अप्लाई कर सके। तो मिलते दोस्तों इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो पे, इसी तरह के नेक्स्ट जॉब को लेकर। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, टेक केयर।